الرحمن الرحيم سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولی کل حجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی حاضر ساعت وفی کل ساعہ ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وہینا اتاؤ تسکنہو ورزق اتاؤن وتمتہو فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہ و قائم آل محمد صلوات سارے پڑھو بلند آواز والا اللہم صلی علی نعرہ تکبیر ماشاءاللہ کافی صحبان ہو تھوڑا جا زور لاؤ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری اینجن اینجن علی وام آخری حلالی تک نام حیدر دی گونج ہوئے دو حد بلند کر کے جرت نال حیدری حسینیت یزیدیت پاک سیداد دشمن تلانت کنفز ملون تلانت حرمل ملون تلانت ابن ملجم ملون تلانت بر محمد و آل محمد بلند صلوات پڑھو خاندان زہرات ہے اے نا بچیاں نو جعفری صاحب ذرا منع کرو نا بیٹا شور نہ کرو صلوات کتنی بلند پڑھو بادشاہ امام رضا دا حرم یاد آ جاوے اللہم صلی اللہ عجبی بندے کافی آواز بالکل تھوڑی ہے درود ایسا پڑھو روحانیت ود جاوے مجلس دی اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد دعا ہے مالک کسی عبادت نو اپنی بارگاہ قبول فرماوے مجلس حسین چلا کوئی بیمار ہے تو شفا عطا فرما کوئی بیولاد ہے تو لاحیاتی الوارس عطا فرما پالنے والا بانیان مجلس چاچا مختار حسین بھائی عرفان حیدر بھائی نجم الحسن دیگر جتنے بھائی اس کاروان دا حسین صبح تو لے کے ہن تک جڑے جڑے بندے جڑے رنگ نال بھی نوکری کی تھی اور میرے بعد بھی کرسی مالک سارے اندھی نوکری قبول فرمائے دور قریب تو جتو جتو مولا دے زدار تو رائے ہو اس تو وڈی دعا میرے کل ہے ہی کوئی نہیں اس تو وڈی دعا میں دے ہی نہیں سکتا اللہ جتنے مومن آئین کسے اتنی دیر تک موت نہ دیوی جب تک ہو چودہ دا زوار نہ بن جائے پالنے والا سن علی ان ولی اللہ تے قائم رہن دی توفیق عطا فرما صفدر جعفری صاحب پورے ملک جو مولا دی نوکری کر دیں مالکینا دی نوکری قبول فرماوے جڑا زبان رکھ دے او بلند آواز نال آمین آکھے لکھاں دعاواں دی سب تو وڈی دعا ہے اللہ سڑے حقیقی وارث امام زمن دے ظہور اچ تاجیل عطا فرما صلوات اتنی بلند پڑھو تمام دعاواں قبول ہو جاؤں اللہم صلی علی محمد اجازت ہے سارے اندھی افتو دا آغاز کر دیں گے اللہ اکبر سب بولو بھئی یا رسول اللہ حیدری اللہم صلی علی محمد و آل محمد سارے سیوان دی اجازت ہے جی میں ایک دو جملہ عرض کر دوں کیونکہ ربیع الاول دا مہینہ ہے تازہ تازہ تو سمیلاد دے دن گزارن تو میرا دل عزت محمد تے ایک دو جملہ جناب دی بارگاہ ہے ربیع دن بہار نو اول مانا پہلی ربیع الاول یعنی پہلی بہار پہلے لفظ تے میں دیکھ ساں کتنے چہرے ہاں تیرونا کان دیئے بہار بھی تام بن دیئے جب محمد آوے تھے سر نہیں ہلانے بھئی مہربانی کرنی ہے حق بنے تو زبان ہلے مولا دے دے کر حد کھول دیو مہربانی کرو جو بدی بیٹھے ہو عزت محمد دا عزت مصطفیٰ دا میں پہلا لفظ جناب دی جھولیاں پہنچان لگا میں نہیں جاندہ کیڑا جوان کیڑا بزرگ معرفت و یقین دے کیڑے درجہ تے فائز ہے جو عالم محمد نے عطا کیتا ہے
उन्दे जीने ते खलो के गल करना चाहना। रात बिस्तर ते जुमला याद आवे ते मेरे हक की दुआ जरूर कर देवे। उलमा ने लिखिया है बेजंदा हुसन वेख के औरतां अपनियां उंगलियां कट लवें, उसनू यूसुफ आदन, ते जिंदी उंगली वेख के चन्न दो टुकड़े हो जावे उसनू मुहम्मद मुस्तफा। हाथ बुलंद हो मोहताज ना हो सारे भाई बिस्मिल्लाह जवानी हो गई हैदरी। अच्छा ऐसे सियाने बंदे अच गल करनी तो नहीं चाहिए, पुराने जदार हो मैं तालब इलम मैं किड़ी शायद तुम सुनावनी है। वो पिछे भाई ने भी नारा मारे है, इस भाई ने भी मारे है, पिछे मैं वेख रहा दो चार बंदे ऐसे जिन्हें जवाब ही नहीं दिता। सब बोलो हैदरी। छते मौला फरमाते हैं किसे भी महफिल व मजलिस से मेरे दाद अली दा नाम चाहो तो गज के चाहो। बेशक बेशक बिस्मिल्लाह। सब बोलो भाई हैदरी। मौला फरमाते हैं किधरे भी नाम चाहो तो घटा के ना चाहो, वधा के सोना करके चाहो। साहिल पूछे मौला अगर थोड़े दादे अली दा नाम इतना सोना करके चाहिए इसकी कोई वजह? ओ मैं कायनात कुर्बान कर देवा मौला तेरी शान तो। मौला फरमाया अल्लाह दी पूरी कायनात वाहद इक नाम अली है जिसनों किसे महफिलो मजलस से चावन तो बाद बंदे नू शर्मिंदगी महसूस नहीं। फखर कीता करो अल्लाह ने अली जैसा इमामत है दरी। और जो मौला दा नारा लगता है ना बस चार पांच बंदे रह गए जिनाजे भी जुबान नू ज़हमत नहीं दी शामिल हो तो मैं अगला लफ्ज आखा। ये हाथ चाह के नारा मारना गदीर दी सुन्नत है। ये अलामा कोई गल नहीं बंदे थोड़े मगर अकीदे वाले बोले सन। अलामा डॉक्टर तारुल कादरी ते बंदे सवाल किया उन्हें कह जी शिया मौला दा नारा मार दिन ते बड़ा हाथ उत्ते करके नारा मार दिन असी भी नारा मरेंदे हाथ नहीं चेंदे। अज 11 नवंबर आंदे साल 11 तारीख तक वाह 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 करो जुमले दी चस्दी रात पूरी नहीं होंगी। डॉक्टर से फरमाए तुसा हद किवें चाहो त्यो किवें ना चाहवे। उन्होंने कहा तुहाडा इमाम इंज बनया उन्हादा इमाम इंज बनया। हर बंदा हद चाहे हैदरी खड़ी देने की दराज हो। और फिर इज्जत मुस्तफा साड़ी जुबान से ताकत है ही नहीं किसी इज्जत मोहम्मद कोई लफ्ज आखी। एक सलवात पढ़ लो जरा आले मोहम्मद इजाद सलवात पढ़ो आले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाल। तो जो है ना साहबान साड़ी जुबान च वसत ताकत है ही नहीं कि असी इज्जत मोहम्मद कोई लफ्ज आखिए। वो नबी है कि जिसकी सिर्फ मुसलमाना तारीफ नहीं की थी। बोलो तो हथ खोल दो भाई जान मेहरबानी काफर ईमान तो रख दिया कोई ना साढ़े नबी को। बोलो
एक ना अंग्रेज राइटर हैं लंदन दे अंदर और आंदन जावरी साहब ब्रायन उन्हां दा नाम है उन्हें इज्जत मुस्तफा ते किताब लिखी किताब विच पहला जुमला उन्हें ऐसा लिखिया मैं दा अगर ये जुमला मैं पहुंचा लिया मेरे हिस्से की मजलिस हो जा सी बाकी महिले तुसी जाफे सुन सो कितनी एक दुआ दियो ते हक अदा होवे उन्हें आख्या मुहम्मद अरबी ने दीन इस्लाम में ऐसा किरदार पेश कर दिया कि माल लूट लूट कर खाने वाले जकात अदा करने लगे। बात मैं कर गया भाई जन समझ आई है दरी माल लूट लूट कर खाने वाले जकात देने लगे। अग्यो लिखता है जो मुतकब्बिर थे वो सजदा करने लगे। नहीं थोड़े बंदे समझो ये उन गल अगली किबला लुत्फ अली अग्यो लिखता है जो बेटियों को जिंदा दरगोर करते थे वो बेटियों की हिफाजत करने लगे। ऐसे सियाने बंदे ना समय से तुसी असल गिरावां दे लोग ना पिंड दे लोग तुसी ये जुमला ज्यादा समय सकदे हो। अरब विच मामूल बन चुका ना बेटी जम पवे या धी जम पवे या तू जिंदा दफन कर छोड़ने क्यों भाई कल नू कोई साडी कमजोरी ना बने कल नू कोई साडा जवाई ना बने जुबान हल्ले जेडी रोटी हुसैन बादशाह दे दर तो मंग के खांदी है। मैं देख सक कितने हाथ हैं जेड़ी इज्जत मोहम्मद चुटसन उन्होंने ज़ियारत कर सा मुजफ्फरगढ़ वाले जेड़े बंदे धीयां नू जिंदा दफन करेंदे ना ऐसे मुआशरे च मोहम्मद ऐसा किरदार पेश कर दिता बंदियां मोहम्मद नू जवाई बनावण वास्ते धीयां दियां उमरां दा ही एहसास नहीं। हाथ उच्चा करो हैदरी तुहाडी जिंदगी दराज होवे जेड़े समझ गए मैं दुआ दे सकदा मुहम्मद नाल रिश्तेदारी करन वास्ते। चलो बुजुर्गां दे चेहरे ते रौनक आ गई है तो मैं बात नूं मजीद खोल देवां ताकि हर जुबान ते नामे अली जारी होवे। असल मुहम्मद अरबी नाल बंदे रिश्तेदारी तां करना चाहते हैं दरअसल बंदे शाह बनना चाहते हैं। बैठो तुर गए वो मुगालता लग गया ना गलत फहमी लग गई बई वो सरकार दे घर साडी धी या बहन है तो सरकार ते भी दरूद है ते नाल साढ़े ते भी दरूद। एक जुमले च मैं दसन लगा दरूद आले केड़े ते बारूद आले केड़े बोलो तो सही है जी बिस्मिल्लाह। वो गलत फहमी लग गई भाई वो सरकार ते दरूद नाल साढ़े ते भी दरूद तो फिर होया क्या फिर हिजाब कुदरत तुगयानिया पैदा हुई। अल्लाह दवाज है मोहम्मद जी पालने वाला फरमाए घर जा घर जाके एक होर घर बना। नहीं नहीं मैं शायद समझा नहीं सकिया केड़ा घर जिसनु चादर ततहीरा हूँ मातमिया मेरे बुजुर्गां भाइयां मैं दुआ ना दी जिथों तक वैसा मैं नरमान लग सी सरकार तुरे घर आले पासे मेरे बादशाह की नजर पई बीबी बतूल घर पहले मौजूद हैं जनाबे सैयदा पहले मौजूद हैं मगर जेरे की साथ चादर फैला के सरकार फरमाए अली तू पहले चादर दे तले। बीबी घर पहले मौजूद हैं मगर फरमाए अली तू पहले चादर दे तले हसन तू चादर दे तले हुसैन तू चादर दे तले। बीबी घर पहले हक तो बढ़ता है पहले बुलावेड़ा पहले नहीं बुलाया आखिर ते बुलाया इज्जत बतूल दे सोडा जुमला मेरे को कोई नहीं आखिर ते दा बुलाया चूंकि अल्लाह चाहता हा चारे बह के बतूल का इंतजार करें बतूल बह के ना इंतजार न कर जिंदा अली इंतजार करे जिंदा हसन इंतजार करे। बिस्मिल्लाह जी सब बोलो हैदरी जिंदा हसन इंतजार करे जिंदा हुसैन इंतजार करे ऐ जेरे किसा हूं अख मेरे वाले वेख सो तो तुम समझ आ सी ऐ पंच चादर तले कट्ठे हो गए। मेरा ख्याल है शिया सुनिया का कोई घर ऐसा नहीं जिते हदीसे किसा तिलावत रोंदी हो जो पंच कट्ठे हो गए तो फिर जिब्राइल पूछया या रब्बे व मन तहतल किसा हदीसे किसा जो अल्लाह चादर तले बाण वाले हैं कौन पूछ कौन रहा है आम फरिश्ता नहीं सैयद उल मलाइका हूं मैं चेड़े पढ़सा जनाब दे जिब्राइल दा अल्लाह तुए पूछना भाई चादर तले कौन है इस गल दी वाजिया दलील है भाई जदा पांच कट्ठे हो जावे ना जिब्राइल नु ही नहीं पता लगता इन्हां च मुहम्मद कौन है जेड़ा हद बुलंद होए मामे जमाना दे कदमां ते मसोवे भाई हर बंदा इबादत करे हैदरी
मोहम्मद कौन, अली कौन, हसन कौन, हुसैन कौन, पंच चादर तले कठे हो गए। जिब्राइल पूछे अल्लाह कौन है, कायनात दे मुल दी कीमत दा जुमला मैं जनाब दी झोली पहुंचावा, अल्लाह कौन है। हुन अल्लाह ए नहीं आख्या भी एक मेरा नबी है, एक उंदी धी है, एक उंदा वसी है, दो उंदे नवास हैं। अल्लाह ए भी नहीं आख्या एक मेरा वली है, एक उंदी जौजा है, दो उंदे पुत्र हैं, एक उंदा सरदार है। ए भी नहीं आख्या दो जन्नत दे सरदार हैं, एक उंदा दी मां है, एक नाना है, एक बाबा है। जेड़ा बंदा मजलिस वेखण आया है ना, उस सिर्फ वेख के टुर जाना है। जेड़ा इज्जत बतूल सुनन आया बैठा ना, सर चौ मैं हकैक दा जुमला सुनावा, तारुफ करवाया तो अल्लाह दा आवाज़ आए हुम फातिमा तो। अजे भी बंदे सिर हला रहे हैं, हुम फातिमा तो अबू हा बालू हा वबलू हा। पर मैं एक मेरी कनीज है, एक उंदा वारस है, एक उंदा बाबा है, दो उंदे पोतरे ने, तारुफ सैयदा तो करवा के मरकज सैयदा नु बना के अल्लाह ने गल वाजिया कर दी। याद रखिया है रसूल दे रिश्तेदारा ते दरूद नहीं, बतूल दे रिश्तेदारा ते हैदरी। बिस्मिल्लाह तुहाड़ी जिंदगी हो, नबी दे रिश्तेदारा ते दरूद नहीं है। मौला दी कसम है, तदारी ऐसा है साडे मंगणे च कमी है, सानू मंगण दा वाल नहीं आंदा। जदों भी मौला कोलो दुआ मंगो ते आखो मौलो मैं मंगना है अपनी औकात दे मुताबिक, मौला मैं मंगना है अपनी बसात दे मुताबिक, मौला तुसां देना है अपनी शान दे मुताबिक। बोलो तो सही, अल्लाह दर्जात बुलंद करे। जाकिरे वाली खुरासान चौधरी गजनफर अब्बास गोंदल साहब दे वो पढ़दे हुंदे हन, समझ नहीं आई इस घराने दी, ऐ सिर सजदे च रखे है तो सैयद साजदीन हो गया, जे चाया तो ज़ैनुल आबिदीन हो गया। इतदारी ऐसा सुलेमान झुके है तो नाना सड़न दिन। समझ नहीं आ रही गुफ्तगू, अगर कोई हबश दिशा ही छोड़ के आई है बोलो अम्मा सड़न दिन। भाई ने बड़े प्यार नाल हुक्म दिता भी है जुमला जरूर पढ़ना है तो मैं जनाब दी झोली पहुंचावा। अठवें इमाम इमाम अली रजा शहन शाह दी बारगाह सलवात जरा पढ़ो, मौला दी अजमत अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आलम। इजाजत है मैं जुमला पढ़ लवा एक। अठवें इमाम दी बारगाह च बंदा आ गया ते कदमा ते हत्थ ला के अर्ज की, मौला ए मैं मदीने दे लोगों तो सुनया है भई एक अन्ने बंदे रोटी मंगी है तुहाडे दादे अली तो, ते तुहाडे दादे अली ने 70 ऊंठां दी मुहार दे छोड़ी। मौला ए सच्चे? फरमाया बिल्कुल सच्चे। कदमा ते हत्थ ला के ते मौला तू भी उसे दा पुत्र है, ऐ बच्चे नूं मना करो यार, मौला तू भी उसे दा पुत्र है, अज मैन भी रोटी दे। तो जो है जा नहीं साहब, थोड़ी दुआ हासिल करन दी खातर मैं लफ्ज आखन लगा। इमाम रजा ने ना सज्जा पैर अगे वधाए, सरकार फरमाया जुत्ती चाल है। हदे मौला रोटी मंगी है, जुत्ती नहीं मंगी। सही फरमाया चाल है मैं रजा वा, एन जुत्ती चाह के ना परेशान रहे, पुरानी जुत्ती है कई जगह ते पेवंद लगे हुए हैं, अरब जम दे बाजार च ले जावा इस दी एक टका कीमत नहीं। लो जी मंगी रोटी है, मिली जुत्ती है, ऐ सोचदा आ रहा है, सोचदा आ रहा है, झल्लियां दी तरह अपने आप नाल गल्लां करदा आ रहा है। ऐ बाजार चो बाहर निकलिया ना या सामने नजर पई है बादशाह दे इक नौकर है जिसका नाम है मारूफ फिकर की। आओ बिस्मिल्लाह भाई जन एक सलवात पढ़ लो जरा आले मोहम्मद की जात बुलंद हुआ। बिस्मिल्लाह इंतहाई वाजिब उल एहतराम क़िबला व काबा भाई रिजवान हैदर खयामत साहब। बिस्मिल्लाह मेहरबानी भाई, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद। तुहाडे इलाके दा बड़ी खूबसूरत नाम, मेरे वड्डे भाई जन आ गए, बस उन्होंने भी मैं ज्यादा इंतजार ना करावा। भाई रिजवान अठवें इमाम दी शान दा एक जुमला पढ़िया, ए अपने आप ना ना गल्ला करदा आ रहा है ते सामने नजर पई है 70 उठे हीरे ते जवाहरात लदे होए न, उना दी मुहार जनाबे मरूफे करखी दे हाथे च। बोले वो बंदा जदा बोलन पाक बीबी नूं चंगा लगदा होवे, इंज सामने आ रहे जनाबे मरूफ आदन बंदे खुदा परेशान है, चेहरे तेरे ते परेशानी दे सारे। हुण मातमियां दी दुआ ना दित्ती मैंने, अरमान लगसी
अजादारो जिवे सोच रहे ना मरू फादन क्यों परेशान है। अदा यार बतूल दे पुत्र दी बार गा चो आ रहे हैं, मंगी रोटी है मिली जुत्ती है। जनाबे मारू फादन घबरा नहीं, जुत्ती मैंने दे सत्तर उठानी बहार तो लै थोड़ी जिंदगी दराज हो गई, बस थोड़ी दुआ मिल गई, मकसद पूरा हो गया। बिस्मिल्लाह, हर बंदा हाथ चावे हैदरी। लो जी हुण बड़ी लुत्फ लैणा भाई अगले जुमले दा, जुत्ती मैंने दे सत्तर उठां दी मुहार तू लै ले। जुत्ती देण तो पहले ना जितनी मजलिस पढ़ चुके हैं सारी एक पासे, ए जुमले दा वजन एक पासे। अदा यार मैं समझ नहीं आंदी, पुरानी जुत्ती है पेवंद लगे हुए हैं, पुरानी जुत्ती लैना है सत्तर उठा दी मुहार मैं देना है, वजह क्या है? करखिया क्या वजह शजा कोई नहीं, मैंने ना उठा दी कदर कोई नहीं, तीन जुत्ती दी कदर कोई। आए हाय हाय, हर बंदा इबादत करे भाई हैदरी हैदरी। आदे मैं उठा दी कदर कोई नहीं, तीन जुत्ती दी कदर कोई नहीं। जेड़े जुमले वास्ते मैं सारी गल तुम सुनाई है, जेड़े जुमले वास्ते मैं मेहनत कर आया, जुमला पढ़ना नहीं थोड़े दिलां ते नक्श करने, एन जनाबे मारूफ ने जुत्ती चाहिए, जुत्ती हां नाल लाई है, अखां ते लाई बोसा दिता है, सिर ते लाई है, एन जुत्ती हां नाल ला के ना मारूफ ने एक जुमला आख्या है। कितनी एक दुआ दे सकते हो, एन हां नाल ला के ना आसमान आले पास रे के मारूफ पया देन, हुण मैं वेदा मैन मलाइक सलाम किवें नहीं कर। जिन्हां दियां जुत्तियां समझ च नहीं आईयां उन्हां दियां भैणां बाजारां च रुल के मर गए। सदके भाई सदके, इत्ता धरती ऐसी है मसाहिब दे आशिक लोगो, एडी इज्जत दा मालिक अली पुत्र दा कफन कोई नहीं, धी दी चादर कोई नहीं। कोई मैं ज्यादा देर जनाब नु ज़हमत देनी नहीं, एक जुमला उस बीबी दे मसाइब दा मैं अर्ज कर देवां, जिहड़ी जिथे ज़ैनब नु भिरा याद आए उथे भिरा बन गई। जिन्हां समझ आई है बुजुर्गां दी हाय निकली है पुराने ज़दा, जिथे बाबा याद आया उथे बाबा बन गई, जिथे मां याद आई उथे मां बन गई। तू बेशक अमीर बन के बैठा रो, कायनात रो रही है मजलूम दे दर्दां ते, जिथे मां दी लथी होई रिदा याद आई। सदके बे सदके, सदके बे सदके, उथे रिदा बनी है ना नहीं मुश्किल। चलो मैं जिदी अजे हाय नहीं निकली, मैं तुम मंजर बना के विखा देवा दरबारे शाम च, ए बीबी खलोते ना अगू जनाबे फिजा परदा बने। कई उलमा लिख दिन दरबार द 40 घंटे द निर्वार, कई आदन 95 घंटे द निर्वार। मैं जो तेरे सामने मिंबर ते खलोता, कोई मैं नस के नहीं आया, हौसले नाल आया, सारे शिया सुन्नी भी रा बैठे हो, थोड़ी देर हुई है मैंने पढ़ दिया, फिर भी फितरत दे पढ़ दिया, कई वेले थकदा तो सज्जे पैर ते जोर देना, थकदा तो खब्बे पैर ते जोर देना। थोड़ी अजे हाय नहीं निकली, वाह फिजा उलमा लिख देन, बावे हाई 95 घंटे ते बावे हाई 40 घंटे, पूरे निर्वार च बुढ़री फिजा आलिया दे गुना सज्जा पैर जमीन तो चाहे। बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला, जेडे हाय करके रोंदे हो धिया भैणा दा दुख ना वेखो, मैं नौकरा बाबा ना खब्बा पैर च, बाजारे शाम में दरबारे शाम में सारे जान दो। मैं एक तालब इलम हाँ, मैं केड़ी शह तुम सुनावनी है, हर बीबी दे हाथ इंज बदे हुए पत्थर लगे बाजार सारिया नू, मगर जिड़ी उमतियां चो बीबी ढेर जख्मी हुई उसका नाम है मुतकल्लिमा बिलकुरान। ऐ कुरान चो कलाम करने वाली बीबी जनाब फिजा, मेरे ते करो सवाल, पत्थर लगे सारिया नू जख्मी ढेर सैन फिजा क्यों हुए, ओवे मातमी अजादार तिहाए ना निकले मैं नहीं मंदा, बीबी ढेर जख्मी ता होई है बाजार इच, हर बीबी सिर झुका के पत्थर थलेन, फिजा सैन सिर चा के पत्थर।
ਸਤਾਂ ਤੇ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਆਦੀਏ ਨਾ ਮਾਰੋ ਇਹ ਮੁਬਾਹਲੇ ਵਾਲੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਆਂ ਨਾ ਮਾਰੋ ਇਹ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮਾਲਿਕ ਪਰਦੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਵੈਣ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਬਸ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਜਮਾਵਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੈਣ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਣ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ। ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲੈਣੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਸੌਖੀਆਂ, ਤਾਨੇ ਮਾਰ ਲੈਣੇ ਬੜੇ ਸੌਖੇ। ਮੈਂ ਸਈਦ ਹੋ ਕੇ ਸਾਰੇ ਮਜਮੇ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਪੁੱਛੋ ਸਹੀ, ਕਬਰ ਤੇ ਇੱਕ ਰਾਤ ਬਹਾਣਾ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ। ਬੋਲੋ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕੋਈ ਪੂਰੇ 35 ਸਾਲ ਬੀਬੀ ਆਲੀਆ ਦੀ ਕਬਰ ਦੀ ਮੁਜਾਵਰਾ ਬਣ ਕੇ ਕਬਰ ਦੀ ਬੁਹਾਰੀ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ, ਜ਼ਰਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰਿਆ, ਕਬਰ ਦੀ ਬੁਹਾਰੀ ਵਾਲਾ ਨਾਲ ਦੇਵੇ ਤੇ ਕਬਰ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਿਆ। ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਖਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਜ਼ੈਨਬ ਜ਼ਖਮਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ। ਬੜੇ ਹੀ ਅਮੀਰ ਨਵਾਬ ਹੈ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲੇ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਆਏ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਮੌਲਾ ਸਜਾਦ ਆਖਿਆ ਅੰਮਾ ਹੁਣ ਕਬਰ ਛੋੜ, ਅੰਮਾ ਹੁਣ ਵਾਪਸ ਵੱਲ ਜੁਲੋ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਸਜਾਦ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ, ਅੰਮਾ ਵਤਨ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਕਿਹੜਾ ਵਤਨ, ਸਈਦ ਆਦੇ ਵਤਨ ਮਦੀਨਾ। ਸਜਾਦ ਦੇ ਕੜੀਆਂ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਉਹ ਮਦੀਨਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਕਬਰ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਤੋਂ ਲੋਕ ਗੁਜ਼ਰ ਸਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਦੱਸੇ ਸੀ ਤਾਂ ਕੌਣ ਸੁੱਤੀ ਪਈ। ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਹਰ ਕਾਫਲੇ ਲਿਆਂਦੇ ਸੀ ਸਾਂ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਿਲਾਇਤ ਬਚਾ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹਾ ਵੀਰ ਕੁਹਾ ਕੇ ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਹੈ। ਲੋਕ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨਾ ਨਾ ਬੀਬੀ ਦੀ ਕਬਰ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਸੈਣ ਪਾਣੀ ਭਰ ਕੇ ਦੇਵੇ। ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਖੁਸ਼ਕ ਅੱਖ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਜਾਵੇ ਮਸਾਏ ਵਿੱਚੋਂ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਕਾਫਲੇ ਦਾ ਰਈ ਸਰਦਾਰ ਜੇਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਹੱਥ ਕਰਿਆ ਤੇ ਬੀਬੀ ਆਖਣਾ ਤੁਸਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੰਗਣ ਵਾਲੀ ਸਮਝੋ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹਾਂ ਜਿਨ ਹਸਨੈਨ ਮਾਂ ਕਰਕੇ ਛੱਡੇ। ਪਹਿਲਾ ਵਹਿਣ ਜਿਸ ਤੇ ਅਲਮਾਲੇ ਦੀ ਮੋਹਰੇ ਨੂੰ 95 ਹਿਜਰੀ 5 ਮੁਹਰਮ ਦਾ ਦਿਨ ਚੜਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਬੀਬੀ ਦਾ ਆਖਰੀ ਵੇਲਾ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਹਾਏ ਨਾ ਨਿਕਲੀ ਮਾਤਮੀ ਦੀ ਮੈਂ ਨਰਮਾਨ ਲੱਗ ਸੀ, ਕਬਰ ਤੇ ਮੱਥਾ ਮਾਰ ਕੇ ਪਈ ਆਦੀ ਹੈ ਜ਼ੈਨਬ ਹੁਣ ਮੈਂ ਥੱਕ ਪਈ। ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਆਖ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਮੈਂ ਕਿਹਨ ਬੁਲਾਵਾਂ, ਕਬਰ ਹਲ ਗਈ ਏ। ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਅੰਮਾ ਕਰਬਲਾ ਲੈ ਢੇਰ ਜ਼ਖਮੀ ਨੀ, ਅੰਮਾ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾ ਬੁਲਾਵੀ, ਅੰਮਾ ਮਦੀਨੇ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੱਦ ਮਾਰ। ਦੀ ਰਾਤ ਮਜਲ ਸੱਚ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਉਦੋਂ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਵੰਡ ਕਰੇ, ਇੰਜ ਬੀਬੀ ਔਖੀ ਉੱਠੀਏ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਪਈ ਆਦੀ ਸਜਾਦ ਸਫਰਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤਨ ਥੱਕ ਪਈ ਹੈ। ਦਿਲੋਂ ਦੁਆ ਨਿਕਲੀ, ਦਿਲੋਂ ਦੁਆ ਨਿਕਲੀ ਜਿੰਨਾ ਔਖੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਹਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਸਜਾਦ ਦੇ ਕੰਨਾਂ 'ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਪਈਏ, ਐਨ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਨਮਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਆਖਰੀ ਵੇਲਾ ਆ ਗਿਆ। ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਹਾਏ ਕੀਤੀ ਨੇ, ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਦਰਦਾਂ ਤਰੋਣ ਦਾ। ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਹਰ ਮਿਲ ਗਈ ਏ, ਭੱਜ ਪਿਆ ਤੇਰਾ ਬਾਕਰ ਇਮਾਮ ਬਾਬੇ ਦੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਆਦੇ ਹੈ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਸਈਦਾ ਦੇ ਬਾਕਰ ਲਾਲ ਮੇਰੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਵੇਖ, ਬਾਕਰ ਆਦਿਨ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਕੋਈ ਮਸਤੂਰ ਏ ਜਿਹਦਾ ਕਬਰ ਤੇ ਮੱਥਾ ਹੈ। ਹੈ ਬਾਬਾ ਕੌਣ ਏ, ਸਈਦ ਆਦਿਨ ਸੁਝਾਣ ਤੇਰੀ ਦਾਦੀ ਫਿਜ਼ਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵਾਂ। ਹਰ ਮਜਲਸ ਵਿੱਚ 1-2 ਸਤਰਾਂ ਐਸੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਜ਼ਾਕਰ ਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਮਾਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਮਾਣ ਵਾਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਪਿਆਦਾ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ, ਬਾਬਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵਾਂ। ਸਈਦ ਆਦਿਨ ਮੈਨ ਛੋੜ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਜਾ ਕੇ ਦਾਦੀ ਨੂੰ ਦਫਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਯਾਦ ਏ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਟੁਰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਮੈਂ ਥੱਕ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਫਿਜ਼ਾ ਮੇਰਾ ਮੋਢਾ ਹਿਲਾ ਕੇ ਆਦੀ ਏ ਸਜਾਦ ਤੁਰ ਮੈਂ ਫਿਜ਼ਾ ਜੋ ਤੇਰੇ ਨਾ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜਿਹੜੇ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ ਯਾਰ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖਾਂ ਚ ਨਾ ਰੋਵੋ। ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਆਖਾਂ ਹਰ ਰੱਖ ਵਸ ਪਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਣ ਸੁਣਾ ਦੇਵਾਂ। ਇਹਨੂੰ ਇਲਮੇ ਇਮਾਮਤ ਨਾਲ ਬਾਕਰ ਇਮਾਮ ਸ਼ਾਹ ਮੇ ਚਾਇਨ, ਇਹਨੂੰ ਬੀਬੀ ਦਾ ਕਬਰ ਤੇ ਮੱਥਾ ਹੈ। ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਵਾਜ਼ ਪੈਂਦਾ ਜ਼ੈਫਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ। ਬੀਬੀ ਸਿਰ ਚਾਹੇ ਕੌਣ ਹੈ, ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਮੈਂ ਮਲਕਲ ਮੌਤ ਹਾਂ। ਬੀਬੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਰੂਹ ਕਬਜ਼ ਕਰਨ ਆਇਆ। ਹਲ ਗਈ ਆਲੀਆ ਦੀ ਕਬਰ, ਬੀਬੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵੈਣ ਕਰ ਗਿਆ ਦੀ ਮਲਕਲ ਮਾਓ ਤੇ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ, ਜੰਗਲਾਂ ਚ ਕੌਣ ਡਿੱਠੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਕਫਨ ਪਵਾਵੇ, ਜੰਗਲਾਂ ਚ ਕੌਣ ਡਿੱਠੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਫਿਜ਼ਾ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਵੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਾਏ ਨੇ ਨਿਕਲੀ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਇਆ ਪਾਸੇ ਨਾਲੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਅੰਮਾ ਨਾ ਘਬਰਾ ਮੈਂ ਆ ਗਈਆਂ,
हौले हौले आवाज प्या दे सजाद सजाद नहीं दादी मैं बाकर आ गया बाकर देखो हाथ बन के आदी अज पक लग गई है दाई दाई हो दिए के हो पव्या सजादा पव्या मेनू हाथ नाल कबर चलाव्या हुण मैं वेखसा केड़ा शी है जिहड़ा गरीबां दी गुरबत हाय भी नहीं कर सकदा भज पिया तेरा बा कर इमाम गले च बई पा गया दे दादी गिले ना दे मेरे बाबे नू सहार मिल हाय करके रोवणा सजाद दे दरगाह ते ओ मैं बिस्मिल्लाह करा दे गिले ना दे मेरा बाबा लहजे दा मेहमान है हुण मैं वैण करन लगा जिंदी इंतजारे सारे मातमी बैठे हो अजादारो गल्ला पईयां होनियां नियां बीबी दा रूह परवाज कर गई है गुस्लो कफन मैं पढ़ी नहीं सकदा जनाजा तैयार होया हबश दे चार शहजादे ने जेड़े काफले दे नाल टुरदे आंदेण यहिया दाऊद दा मोढा हिला के दे सामने वेख कोई बेवारस जनाज सानू मां आदी आई जदा बेवारस जनाजा वेखो कला ना छुड़े यहिया टुरदोया इमाम दे नेड़े आए उच्चा बोल क्या दे ओ जवान जेड़ी जंगलां च मर गई है तेरी के लगदी है सैया दादे मैं गरीब दी दादी मर गई है जिना मातम करना है आदे क्या मनशाई बाकिरा दे तुहाडा इंतजार है सफा बनाओ मैं जनाजा पढ़ावा बाकर इमाम गा गैण यहिया दे जवान जल्दी जनाजा पढ़ा असी मां नू मिलण गरीब वाले कब्रस्तान पे वेंदे आ बाकर इमाम गा उच्चा रो क्या दिन दाऊ दी इजाजत दे तेरी मां दा जनाजा पढ़ावा दाऊ दा दे केड़ी अम्मा कल च बई पा के आ दे जेड़ी मर गई है तेरी मां लगदी है बिच जंगल दे सहारा है बकरा दे मेरिया भैणा रुलना मैं नौकरा बुजुर्गो बड़े हौसले नाल अजा तमे वैण पढ़ने जिसते अली दिया धिया दे मोहरे अगर ये मंजर न बनदा तुसी एडा सोना गिरिया न करदे शायद मैं जुमला न पढ़ा हाँ हुण माहौल बन गया मैं लफ्ज पियादा हो सकदा इस लफ्ज तो बाद मैं लगे पढ़न दी लोड़ ही न पवे अजादारो बीबी दा निक्का पुत्र टुरदा आया मां दी मैयत आया मां दे चोले ते नजर पै गई है बाकिर दे अगो हाथ बन के आदे तुहाडे बर्तन धोंदी रही है पैसे तो नहीं मंगदी ओए नो कफन पवाओ सैयदा दे ना रोआ असां अपनियां वी इंजे दफनाई सैयदा दे ना रोआ मेरी फूफी नो कफन कोई मैं बिस्मिल्लाह करा जेड़े मैं नौकरा बाबा जेड़े हाय करके रोंदे पयो और जेड़े खलियां बाई करके रोंदे मां शबीर दी राजी होवे हुण मेरे ते करो सवाल रूह परवाज ते आलिया दी कबर ते होया है आज भी बीबी दी कबर गरीबां ले कब्रस्तान सैन मासूमां दी कबर दे नेड़े जेड़ा बंदा अजे तक हाय नहीं कर सकिया पुत्रा मां दा जनाजा चाहे गरीबां ले कब्रस्तान चाहे ना ताऊ दादा एक जगह ऐसी आई है मेरी मां दा जनाजा छुकना शुरू होया है आदे मेरी नजर पई है जनाजे दे थले एक छोटी जी कबर है आदे मैं डिठा छोटी कबर चोटो रस्सियां ले हाथ बहरे ओले ओले आवाज आया हर सफर ते साडे हायो नाल रहिए सारे मातम करो हुण हो गई है वतन तैयार मैं शाम चढ़ना सैया आलम अल्लाह दीन आलम बारक अल्लाह बारक अल्लाह बारक अल्लाह।